आप ये जान के हैरान हो जाओगे कि अमेरिका की एक महिला पर किसी ने गोली मार दी। वो मरी नहीं क्योंकि उनकी पॉकेट में रखी आईफोन ने बुलेट रोक दी। तो ये जानने के लिए मशहूर यूट्यूबर एडविन किसेन ने आईफोन 12 प्रो मैक्स को डेजर्ट ईगल गन से शूट कर दिया तो बुलेट आईफोन में छेद कर जेल वॉल तक चला गया। शायद महिला की किस्मत थी कि बुलेट से बच गई।